ज़्यादातर आप लोगों ने सुना होगा कुत्ता इंसान का सबसे वफादार जानवर होता है। इंडियन आर्मी भी इन कुत्तों को इस्तेमाल करती है। इन कुत्तों को खास ट्रेनिंग के दौरान बम या कोई भी विस्फोटक सूंघने के लिए तैयार किया जाता है। सेना ज़्यादातर लेब्राडोर, जर्मन शेफर्ड, बेल्जियम शेफर्ड के कुत्तों को रिक्रूट करती है। पर आपने ये भी सुना होगा कि रिटायरमेंट के बाद इन कुत्तों को गोली मार दी जाती है। इस तथ्य के बारे में सेना के प्रवक्ता ने बताया कि साल 2015 में सरकार की मंजूरी के बाद सेना में रिटायरमेंट कुत्तों को गोली नहीं मारी जाती। रिटायरमेंट के बाद इन कुत्तों को मेरठ के एक वृद्धाश्रम में भेज दिया जाता है और उनका खास ख्याल और रहने की जगह दी जाती है। जानकारी पसंद आए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें।